हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू द इजी कुक। आई एम एक्सट्रीमली एक्साइटेड। आज हम बनाएंगे सिर्फ 10 मिनट के अंदर माइक्रोवेव में थिन क्रस्ट का एक क्विक फिक्स पिज़्ज़ा डो, लेकिन टेस्ट इसका एकदम ऑथेंटिक। यहाँ मैंने 120 ग्राम रिफाइंड फ्लावर एक बोल में डालकर उसमें सॉल्ट, अराउंड 1/3 टीस्पून बेकिंग पाउडर, इसको रेस करने के लिए, डो को रेस करने के लिए। ये एक थिन क्रस्ट रहेगी, लेकिन इसमें हम 2 पिंच बेकिंग सोडा भी डालेंगे यीस्ट को कंपनसेट करने के लिए। इसमें यीस्ट नहीं है। ओरिगैनो यहाँ ज़रूरी है। मिक्स हर्ब जो कि अभी मैं डालूँगा वो ऑप्शनल है। चिली फ्लेक्स आप अपने हिसाब से डालें। आप इसमें लास्ट में ग्रीन चिलीज़ फाइन चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। शुगर भी इसमें ऑप्शनल है। आपको एक बैलेंस टेस्ट चाहिए तो थोड़ा सा शुगर ज़रूर से ऐड करें। एक बार ये डालने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह से मिलाया है और फिर इसमें 2 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाला है। या ये भी बात ध्यान रखने की ज़रूरी है कि इसमें बाकी ऑयल का ओडर या फ्लेवर ओवर पावरिंग होता है। ऑलिव ऑयल गोज़ प्रीटी वेल विद द पिज़्ज़ा डो, तो आप इसमें ऑलिव ऑयल ही डालें। 5 टेबलस्पून हल्का सा गुनगुना गरम दूध डालने के साथ साथ हमारा ये क्विक फिक्स पिज़्ज़ा डो अब तैयार होगा। इसको मैं यहाँ बहुत अच्छी तरह से एक ही डायरेक्शन में मिलाऊंगा जब तक कि सारा ऑलिव ऑयल और मिल्क इनकॉर्पोरेट ना हो जाए। आप इसको 5 मिनट तक रख कर फिर इसको एक माइक्रोवेव अवन सेफ डिश, यहाँ ये बहुत ज़रूरी है कि जो आप डिश लेंगे, जो भी आप पैन लेंगे, वो माइक्रोवेव सेफ हो। डिश को ऑयल लगाने के साथ साथ ही, जैसे मैंने यहाँ पे इसको ऑयल से ब्रश किया है इसके बेस को, ताकि ये पिज़्ज़ा चिपके नहीं। यहाँ मैंने डो पूरा पैन में या डिश में डालकर हाथ में हल्का सा पानी लगाएंगे तो फिर ये चिपकेगा नहीं, और इसको हल्के हाथों से प्रेस कर कर इसको पूरे पैन का शेप दे दीजिए। इसको आप किसी भी शेप के पैन में बना सकते हैं। इसकी जो थिकनेस है वो मिनिमल होनी चाहिए। ये अपनी थिकनेस से डबल फिर रेस करेगा। यहाँ मैंने फिर करीब फर्स्ट लेयर में 2 टेबलस्पून से 3 टेबलस्पून बेसिल, चॉप्ड बेसिल, अनियन डाली है। यहाँ एक कमाल की बात यह है कि इसमें आप कैप्सिकम, टमेटो क्यूब्स, मशरूम्स, पनीर, आप अपने मन के हिसाब से कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। आप यहाँ पिज़्ज़ा सॉस भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ टमेटो सॉस ली है 3 टीस्पून, और इसको मैं बराबरी से स्प्रेड करूँगा। टमेटो सॉस क्योंकि कई बार हमारे पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं होती है, सो दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। आप इसको टमेटो सॉस के साथ ही बना सकते हैं। फिर मैंने यहाँ करीब 4 से 5 टेबलस्पून मोज़रेला चीज़ से इसको ऊपर पूरी स्प्रेड की है। अब एक फाइनल लेयर में फिर से बेसिल लीव, ओलिव्स, अनियंस या बाकी वेजिटेबल्स जो आप यूज़ करना चाहते हैं वो डालकर इसको सिर्फ 3.5 मिनट के लिए माइक्रोवेव के हाईएस्ट सेटिंग पे इसको आप डालकर स्टार्ट कर दीजिए। मैंने यहाँ 900 वॉट की सेटिंग पे इसको 3.5 मिनट के लिए माइक्रोवेव किया है। सो फ्रेंड्स, इट्स अ फैंटास्टिक रेसिपी, एक्सट्रीमली टेस्टी, ऑथेंटिक, और फ्रॉम द स्क्रैच 8 से 10 मिनट के अंदर ये तैयार हो जाती है। यहाँ सिर्फ एक बात यह है कि इसको बनते ही सर्व करें, क्योंकि ठंडे होने के साथ साथ ये थोड़ी सी हार्ड हो सकती है या हो जाएगी। ये देखिए, इट हैज़ ब्रिलियंट कलर्स और ये बहुत ही ज़्यादा एपेटाइजिंग है। सो फ्रेंड्स, आई होप यू रियली लाइक्ड दिस रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ डू लाइक इट, काइंडली शेयर एंड सब्सक्राइब। ऐसी एक रेसिपी के साथ अगले हफ्ते फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए स्टे सेफ एंड प्लीज़ टेक केयर। थैंक यू।